अच्छा, MDHL के हमारे पास बहुत पावरफुल मसाजर गन आए हैं। ये आप देख लें, 6 इसमें एडजस्टेबल इंटेंसिटीज़ है, LED टच स्क्रीन है, 10 mm आप डीप मसाज कर सकते हैं, लार्ज कैपेसिटी लिथियम बैटरी इसमें लगी है। और ये आप देख लें, अनबॉक्स करते हैं इसको। और एक इसमें ये पैकिंग और इसके अंदर फिर भी एक पैकिंग है इसमें ये गिवन है, पूरा एक ब्रिकेज टाइप है, ठीक है। आप आसानी से कैरिंग कर सकते हैं। और ये मैंने मेरे ख्याल में उल्टा रखा है, ये अब ठीक होगा। मैंने खोल दिया इसको, ये देख लें। अच्छा, इसमें पहले तो हम देख लेते हैं कितने इसमें हेड्स आते हैं। एक इसमें डबल स्फेयर आपको मिलेंगे, ये एक है हेड है डबल स्फेयर का। एक इसमें ये है, मुझे नाम मालूम नहीं है लेकिन फिर भी। एक इसमें फोर्क है, एक इसमें ये है, और एक इसमें ये सर्कल वाला है। तो कितने हुए? ये हुए 5। और एक इसमें ये स्फायर है, सिंगल स्फायर है, तो ये हुए 6। और एक इसमें यहाँ पे भी है गोल्डन फिंगर, ये इसके साथ 7 हो गई। और ये इसके चार्जिंग के लिए है, ठीक है, टाइप C केबल है चार्जिंग के लिए। ये आप देख लें। और इसका ये फिनिशिंग देख ले, आला क्वालिटी की ये खासियत होती है कि फिनिशिंग इस बोस की बहुत ज़बरदस्त होती है। ये आप देख लेंगे। ये मैं यहाँ पे इंसर्ट करता हूँ, इसमें इंसर्ट किया इस तरह आपने, तो इसका ये यहाँ से आप ऑन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे टच डिस्प्ले इसमें के ऑन है, 12 इसमें स्पीड आते हैं, 12, ठीक है। टच करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12। ज़्यादा वाइब्रेट कर रहे हैं, आपको शोभा नहीं होगा यहाँ पे, शायद आपको यहाँ पे नज़र आ भी जाए, लेकिन मुमकिन नहीं है क्योंकि ज़्यादा ये बहुत तेज़ वाइब्रेट करता है। ये आप देख लें, इसका पावर देख लें, ये वाइब्रेशन आप चेक कर लें, बिल्कुल रोकने वाला बिल्कुल नहीं है। अगर मैं यहाँ पे कम करूँगा ना, तो ये ख़ुद ब खुद भी, अभी इतना स्लो है कि जितना आप फोर्स लगाएंगे तो उतना ये ख़ुद ब खुद तेज़ भी हो जाएगा, ठीक है। अभी इतना है, ये आप देख लेंगे, ये आप देख लें, ख़ुद ब खुद तेज़ हो गया। ये मेरे हाथों का वाइब्रेशन आप चेक कर लें। और यहाँ पे इसके बैटरी का कि कितने इसमें चार्ज है, ये आप देख लें। क्वालिटी इसकी बहुत बेहतरीन है और ये हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, फ्री डिलीवरी के साथ आपको मिलेंगे। पेमेंट करने से पहले आप बॉक्स को ओपन करें, चेक करें, उसके बाद फिर आप पेमेंट करेंगे। और अभी विज़िट करें हमारी वेबसाइट और ऑर्डर प्लेस करने के लिए।